हम आए हैं इंदौर। पहले हम गए थे उज्जैन, अब आए हैं हम इंदौर। और मैं आपको अपना रूम टूर कराती हूँ और मैं आपको बताती हूँ कि मेरा कौन सा बेड। ये है मेरा बेड वाला। मजा आ गया क्योंकि यहाँ पे एसी भी लगा है। चॉप चॉप कर रही, चॉप हो गई। मोती से तो गाइस हम महाकालेश्वर भी घूमने आए हैं और हम वहाँ के सारे मंदिर घूमने आए हैं। हम वहाँ पे महाकाल को भी देख के आए थे और हम बहुत सारी जगह गए थे, मंदिर वगैरह बहुत अच्छे। मैं आपको बताऊंगी थोड़ी देर बाद। पहले मैं थोड़ी स्लीप हो जाऊँ, मैं आपको दिखाती हूँ कि मैं कैसे सोती हूँ। कैसा लग रहा है आके? मुझे बहुत मज़ा आ रही है। तो कैसा रहा महाकालेश्वर का? मुझे बहुत अच्छा लगा यहाँ पे। मेरी फैमिली वाले देखो। ये है मेरी रिचा मौसी, बहुत ओवर एक्टिंग वाली। ये हैं। हेलो। आपके दर्शन कैसे हुए महाकालेश्वर के? हमारे बहुत अच्छे हुए, हमें बहुत अच्छा लगा यहाँ ये के। मेरी अनिशा मामी, ओके। ये मेरा जय हस्बैंड महाकाल। ये मेरे ये मेरी मैं तो ऐसे आई हूँ ऊपर पाम कर। क्या मेरे रिंकू मामा है, तो हर समय फोन में लगे रहते हैं। ये मेघा दीदी है मेरी, और इनको दिखाने की जरूरत नहीं है क्योंकि ये मेरी बड़ी मामी है, ये मेरे बड़े मामा है। वो देखते हैं नेक्स्ट व्लॉग में। चोटी के नीचे चोटी। ये क्या हो रहा है? बड़ा ये मेरे पापा हैं। मैं इनका जीजा। ये मेरे फादर हैं। वो कितने सुंदर सुंदर है। वो नील गाय है, नील गाय। उससे बड़ा वो है देखो वहाँ। नहीं कहाँ है? हाथ डालूंगे। ऐसे ही थी। आगे वाह, देखो कितना प्यारा है। ये सुबह है इसके भी, ये भी है ना टोरटॉइस। ये भी हैंगे। और आ गया। कितनी गंदी बदबू आ रही है ना। फिर तो हम अपने घर में भी बना सकते हैं। हाँ चलो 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 चलो। नहीं आ रहा? आ गया। आप भी खुद आओ। तुम भी दिखाओ दिखाओ है ना। 30 साल 60 साल का राजेंद्र रहता है। बताओ रे मैया आधे वो